हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का हमारी यूट्यूब चैनल इजी टू मॉडरेट में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करते हैं टॉप 20 क्वेश्चन जो कि जीएस से हैं रिलेटेड। बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है जो कि लगभग सारे एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं। ठीक है, तो दोस्तों हम बात करते हैं। यहाँ पे देखो, पहला क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन हमारा है, बिरजू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जो हमारे बिरजू महाराज हैं वो किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित हैं? कत्थक। ठीक है, और ये कत्थक अपना कहाँ का है? ये अपना यूपी का शास्त्रीय नृत्य है। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत में किस राज्य में सर्वाधिक साक्षरता दर है? ठीक है, यानी कि भारत में सबसे ज़्यादा साक्षर राज्य कौन सा है? केरला। ठीक है, केरल में सबसे ज़्यादा साक्षर दर है। तो आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने 1829 में की थी। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व में प्लेटिनम का उत्पादन किस देश में सर्वाधिक होता है? तो विश्व में जो प्लेटिनम का उत्पादन होता है सर्वाधिक किस देश में होता है? साउथ अफ्रीका। तो हमारा ऑप्शन कौन सा? ए सही हो जाएगा। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? तो सर्वाधिक प्राचीन पुराण हमारा कौन सा है? मत्स्य पुराण। तो ऑप्शन हमारा कौन सा? ए सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, चंद्रप्रभा मृगवन भारत के किस राज्य में स्थित है? तो चंद्रप्रभा जो मृगवन है अपना कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में स्थित है। और ये कहाँ पे? बनारस से 70 किलोमीटर पूर्व दिशा में स्थित है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में संबंधित है? यानी अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो जो अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है किस? खेल कूद के उत्कृष्ट योगदान के क्षेत्र में दिया जाता है अर्जुन पुरस्कार। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में भारत कोकिला नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो भारत कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? सरोजिनी नायडू को। तो हमारा ऑप्शन कौन सा? सी सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर एस राधा कृष्णन। तो हमारा ऑप्शन कौन सा? बी सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करते हैं? तो भारत के राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करते हैं? भारत के उपराष्ट्रपति को। और उपराष्ट्रपति हमारे किसको त्यागपत्र देते हैं? राष्ट्रपति को। ये दोनों आपस में एक दूसरे को एक्सचेंज कर लेते हैं। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हैजा रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो हैजा रोग से जो शरीर का कौन सा अंग? आंतें प्रभावित होते हैं। तो हमारा ऑप्शन कौन सा? बी सही हो जाएगा। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन देखते हैं, गोबर गैस में मुख्यतः कौन सी गैस होती है? तो गोबर गैस में हमारी कौन सी गैस होती है? जो मेन गैस होती है मीथेन गैस होती है। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कैलकुलेटर किस प्रकार की कंप्यूटर कार्य पद्धति पर कार्य करता है? तो जो कैलकुलेटर है वो कंप्यूटर के किस प्रकार की पद्धति कार्य करता है? डिजिटल कंप्यूटर। तो डिजिटल पद्धति का प्रयोग होता है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा? सी सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कितने माप से अधिक ध्वनि को शोर का नाम दिया जाता है? तो कितने माप, यानी जो ध्वनि का जो एक मात्रक होता है डेसिबल, तो 80 डेसिबल की जो ध्वनि होती है उसको हम शोर का नाम देते हैं। जो नॉर्मली जो बातचीत होती है वो कितनी होती है? 50 से 60 डेसिबल के बीच में। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? ये बहुत बार दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाया जाता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? तो भारत में किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी? श्रीमती सुचेता कृपणाली। ये कहाँ पे? अपने यूपी की बनी थी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश राज्य भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन से स्थान पर है? तो देखो, जो अपना यूपी है वो भारत के क्षेत्रफल में किस नंबर पर है? ये चौथे नंबर पर है। तुम्हारा ऑप्शन कौन सा? डी सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की सड़क जो प्रणाली है, यानी भारत की सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? तो उस भारत की जो सड़क प्रणाली है विश्व में कौन सा? दूसरा स्थान है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा? ए सही हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से
किसने कभी भी भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला। तो इनमें से जो 4 ऑप्शन है आपको, उनमें से आपको ये बताना है कि जो उप प्रधानमंत्री के रूप में कभी भी कार्यभार नहीं संभाले हैं तो कौन से हैं। बीपी सिंह। तो ऑप्शन हमारा कौन सा, सी सही हो जाएगा। अब ये लास्ट वाला क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत इजी क्वेश्चन है। इसको आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना इसका आंसर क्या आएगा। ठीक है। किसी विधानसभा में भारत के संविधान के अनुसार कम से कम और अधिक से अधिक कितने सदस्य हो सकते हैं। बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आपको अगले वीडियो हम इसका आंसर ज़रूर बता देंगे अगर नहीं आया आपको। ठीक है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।